मैना पक्षी किशन को लेकर एक रहस्यमयी तालाब के किनारे पहुंच गई। तालाब पर घना कोहरा छाया हुआ था। ऐसा लग रहा था मानो उसमें सदियों का राज छिपा हो। किशन ने इधर उधर नजर दौड़ाई। तभी उसकी नजर जमीन पर पड़े एक छोटे से कलश पर पड़ी। उसने कलश उठाया और तालाब में डुबो दिया। अचानक तालाब से घना धुआं उठा और उसी धुएं में से एक भयानक डरावनी डायन प्रकट हो गई। मैं इस तालाब की रक्षक हूँ। आज तक किसी भी मनुष्य की हिम्मत नहीं हुई कि इस तालाब में कलश डाले। फिर तूने ये कैसे सोच लिया कि तू उस जल को ले पाएगा जिसे पीकर अमर हुआ जा सकता है? मैं ये जल अपने लिए नहीं ले रहा, बल्कि जादूगर के लिए ले रहा हूँ। क्या तू उस जादूगर का गुलाम है जो उसकी खातिर अपनी जान देने के लिए तैयार हो गया? नहीं, मैं ये जल जादूगर के लिए नहीं, बल्कि इस मैना पक्षी के लिए और उन तमाम जानवरों के लिए लाना चाहता हूँ जो किसी समय में मनुष्य थे, जो केवल इसलिए जानवर और पक्षी बन गए क्योंकि वो इस तालाब का पानी जादूगर को नहीं दे पाए। डायन ठहाका मारकर हंस पड़ी। मूर्ख, तू क्या समझता है मैं ये सब नहीं जानती? जिन मनुष्यों की तू बात कर रहा है वो सब लालच से भरे हुए थे। वो इस लोक में सिर्फ अमर होने के लिए आए थे। उन्हें उनके कर्मों की सजा मिली है। जानता हूँ, पर उन्हें अपनी गलती का पश्चाताप भी है। ठीक है, मैं डायन हूँ और डायन का एक स्वभाव होता है, उसे कभी शांति नहीं मिलती। अगर तू मेरे मन को शांति दिला सके तभी मैं इस तालाब का पानी तुझे लेने दूंगी, वरना या तो मैं तुझे यही मार दूंगी या वो जादूगर तुझे भी किसी जानवर में बदल देगा। किशन ने कुछ पल सोचा, फिर बांसुरी उठाकर बजाने लगा। धीरे धीरे बांसुरी की मधुर धुन जंगल में गूंजने लगी। डायन की आंखों से आंसू टपक पड़े। पहली बार मेरे मन को शांति मिली है। तू इस तालाब का पानी ले जा सकता है, लेकिन सोच ले, अगर तू इसे जादूगर को पिला देगा तो वो अमर हो जाएगा। आज उसने इस लोक पर कब्जा किया है, कल वो तेरे पृथ्वी लोक पर भी आएगा। तो फिर तुम बताओ, मैं क्या करूं? इस तालाब की खासियत ये है कि जो इसका पानी पी ले वो अमर हो जाता है, लेकिन अगर यही जल राक्षस या जादूगर के ऊपर फेंका जाए तो वो राख हो जाएगा। कैसी अजीब पहेली है ये। अगर पानी किसी ऐसे मनुष्य के हाथ से फेंका जाए जिसके मन में लालच ना हो तो जादूगर या राक्षस जलकर भस्म हो जाएगा। और मैं जानती हूँ तुम्हारे मन में कोई लालच नहीं है। इतना बोलकर डायन रंगीन धुएं में गायब हो गई। किशन ने कलश पे पानी भरा और मैना पक्षी के साथ महल लौट आया। महल में जादूगर की आंखें चमक उठी। तुमने तो कमाल कर दिया। जल्दी से कलश मुझे दे दो ताकि मैं अमर हो जाऊं। अमर? तुम्हारे सपनों में भी नहीं। इतना कहकर किशन ने कलश का जल जादूगर पर फेंक दिया। जादूगर की चीख गूंज उठी। उसका शरीर जलने लगा। वो अपने असली रूप एक भयानक राक्षस में बदल गया और राख होकर गिर पड़ा। जादूगर के खत्म होते ही मैना पक्षी रंग बिरंगी किरणों में घिरी और एक सुंदर राजकुमारी में बदल गई। तुम राजकुमारी चंद्रलेखा हो ना, हमारे राज्य के राजा विक्रम की पुत्री? हाँ, अमर होने के लालच में मैं गुफा तक पहुंची और यहाँ आकर फंस गई। जादूगर ने मुझे मैना पक्षी में बदल दिया, लेकिन तुमने मुझे शाप से मुक्त कर दिया। उसी क्षण जंगल में जितने भी जानवर और पक्षी थे सभी अपने असली रूप में लौट आए। चंद्रलेखा किशन को लेकर अपने महल पहुंच गई। राजा विक्रम अपनी पुत्री को देखकर फूट फूट कर रो पड़े। हमें तो उम्मीद ही नहीं थी कि तुम कभी लौटोगी। चंद्रलेखा ने सारी घटना अपने पिता को बताई। राजा विक्रम किशन से बोले, तुमने जो महान कार्य किया है वो कोई साधारण युवक नहीं कर सकता। मैं अपनी पुत्री का विवाह तुमसे करूंगा और विवाह के उपरांत तुम्हें इस राज्य का राजा घोषित करूंगा। कुछ ही दिनों बाद किशन और चंद्रलेखा का विवाह धूमधाम से हो गया। किशन राजा घोषित हो गया।
कुछ दिनों बाद किशन अपनी पत्नी चंद्रलेखा और सैनिकों के साथ अपने गांव लौटा। किशन को राजा बना देखकर उसका भाई मोहन और सौतेली माँ चमेली दंग रह गए। मैं यहाँ सिर्फ ये कहने आया हूँ, मेरे मन में तुम्हारे लिए कोई गुस्सा नहीं है। अगर तुमने मुझे अपमानित करके गांव से नहीं निकाला होता तो शायद मैं इस मुकाम तक कभी नहीं पहुँच पाता। किशन अपनी पत्नी के साथ महल लौट गया। एक साधारण युवक जो अपने गांव से अपमानित होकर निकला था, तकदीर ने उसे राजा बना दिया। साधु ने सच कहा कि किशन